क्या आप जानते हो एक छोटा पोल्ट्री फार्म भी अच्छी इनकम दे सकता है? सिर्फ थोड़ी सी जगह और कुछ मुर्गियों से पोल्ट्री फार्मिंग शुरू की जा सकती है। शुरू में शेड, चिक्स और फीड के लिए थोड़ा इन्वेस्टमेंट लगता है। फिर मुर्गियां रोज अंडे देती हैं, जो इनकम का मेन सोर्स बन जाता है। इसी तरह पोल्ट्री फार्मिंग से अच्छा प्रॉफिट कमाया जा सकता है। कमेंट करके बताओ आपको फार्मिंग की और किस चीज के बारे में जाना है।